माशाल्लाह ब्लू ऑफलाइन रोज़ी कोली की फ़ीमेल है और ये वॉयलेट में स्प्लिट में है मेल जी। ये नॉन आयरिंग में ब्रीडर 100% ब्रीडर है और दोनों डीएनए के साथ हैं, ठीक है। ये फीमेल है, रिंग डाला हुआ है और ये मेल है, ठीक है। डीएनए रिपोर्ट इनकी आ चुकी है, कार्ड हो गया माशाल्लाह। वॉयलेट का 100% कंफर्म ब्रीडर पेयर है जी। ये मेल है और ये फीमेल है, ठीक है जी। एवरीथिंग ओके है जी। ये जी माशाल्लाह वॉयलेट फिशरी स्प्लिट तीनों में मेल है और अल्बाइनो स्प्लिट की फीमेल है माशाल्लाह। दोनों पीस माशाल्लाह क्वालिटी चेक करेंगे माशाल्लाह। वॉयलेट फिशरी मेल और ब्लू फिशरी फीमेल, ये जी माशाल्लाह पेयर है। 100% कंफर्म मेल फीमेल है, फीमेल